عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. معزز علماء الكرام، حاضرين مجلس، اللہ رب العالمین کے لیے ہر طرح کی بڑائی اور کبریائی ہے جس نے ہم سب کو دنیا میں پیدا کیا. درود و سلام تمام انبیاء علیہم السلام، خاص طور سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہیں رب کائنات نے سارے لوگوں کے لیے بشیر و نذیر بنایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات مسلمانوں کے لیے خصوصی طور پر اور تمام دنیا والوں کے لیے عمومی طور پر، جیسا کہ رب کریم نے ذکر فرمایا کہ رحمت ہے، باعث رحمت آپ کا آنا ہے. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بذات خود سراپا رحمت تھے. جو تعلیمات آپ لے کر کے آئے وہ بھی رحمت ہی رحمت تھا. رب کریم نے آپ کو جو مقام، درجہ اور مرتبہ عطا فرمایا، دنیا میں سے کسی کو وہ اونچا مقام نہ مل سکا. پر اس کے باوجود جو عبادت، جو بندگی، جو محنت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت دین کے راستے میں کی، وہ اپنی مثال خود آپ ہے. شاید ہی کوئی ایسی مصیبت اور آزمائش ہو جو دنیا والوں میں سے کسی پر آئی ہو اور اس کا کوئی نہ کوئی حصہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں نہ آیا ہو، آپ نے اسے اللہ کی رضا کے خاطر برداشت نہ کیا ہو، دین کی نشر و اشاعت کے خاطر اسے گوارا نہ فرمایا ہو. اسی لیے اللہ رب العالمین نے آپ کو سارے لوگوں کے لیے اسوہ بنا کر کے بھیجا، نمونہ، اسوہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ. کیونکہ ایک نمونہ کے لیے جس اعلیٰ معیار کی ضرورت ہے، وہ بتمام و کمال آپ کے اندر اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا تھا. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. سب سے بلند درجہ اچھے کردار کے حوالے سے، چاہے اس کا تعلق اللہ رب العالمین کی ذات اور اس کے حقوق سے ہو یا دنیا والوں سے ہو، دنیا والوں میں چاہے گھر کے لوگ ہوں یا باہر کے، اگر بہتر کردار، بہتر معاملہ اگر کسی نے کسی کے ساتھ اس دنیا میں کیا ہے، تو اس میں سب سے اونچا اور بلند کردار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رہا. اسی لیے آپ فرماتے ہیں بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق. مجھے اللہ نے اسی لیے بھیجا ہے تاکہ جو خیر و خوبی لوگوں میں ہے اسے بھی باقی رکھوں، اور جو لوگوں میں نہیں ہے، خیر کے جو بھی
हिस्से और गोशे लोगों में मौजूद नहीं हैं, उन्हें भी दुनिया वालों तक मैं पहुँचाऊँ। ये है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो नमूना या वो आपके किरदार के पहलू जिसकी बुनियाद पर रब्बे करीम ने आपको सारे जहान के लिए उस्वा और नमूना बना करके, आखिरी नबी बना करके आपको दुनिया वालों के दरमियान भेजा। आप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आपका नाम नामी इस्म गिरामी क्या है? मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्दुल मुत्तलिब। कम से कम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नाम है वो नाम बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर रहे, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्दुल मुत्तलिब इब्ने हाशिम। आपकी कुनियत अबुल कासिम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आखिरी नबी बना करके भेजा, और किस लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन अम्बिया को दुनिया वालों के दरमियान भेजता है? ताकि रब का पैगाम वो दुनिया वालों तक पहुंचा सके। इसलिए अम्बिया भेजे जाते हैं दुनिया में, गोया कि वो पैगाम्बर हैं, पैगाम को पहुँचाने वाले हैं। किसके पैगाम को? अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगाम को। इसका माना यह है कि पहुंचाने वाला अगर काबिले एतबार हो हर एतबार से, तो उसकी इताअत करनी चाहिए, उसकी बात माननी चाहिए, और जो चीज़ें वो लोगों के दरमियान पहुंचाए उसे कबूल करना चाहिए। इसी का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सब को दिया और कहा, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह। अगर अल्लाह जिसने आपको पैदा फरमाया है अगर उससे मोहब्बत है और होना ज़रूरी है तो मेरी बात मानो, मैं जो बताऊँ जो रास्ता मैं चल करके दिखाऊँ या जिसकी रहनुमाई मैं तुम्हें करूं उसे अपना लो, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे मोहब्बत करेगा। और आपका ये ऊंचा मकाम तभी जा कर के लोग सही माने में पा सकेंगे, उसका इदराक कर सकेंगे और उसकी आज़मत को पहचान सकेंगे, जब ये देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसने हमें पैदा किया है वो अकेला लायक इबादत है, उसकी इबादत में किसी और को शरीक और साझी नहीं करना चाहिए। पर ये बात हम तक पहुंचाने वाले कौन हैं? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे वो अकेला लायक इबादत है, ऐसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको जो दर्जा दिया वो ये कि अगर लायक इत्तबा और इताअत कोई है रब की बात को दुनिया वालों तक पहुंचाने के लिए, तो वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप अकेले वो इंसान हैं जिसका कोई सानी नहीं, जिनकी आँख बंद करके सारी बातों को मानने का हमें हुक्म दिया गया। और अगर कोई शख्स नहीं मानता उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दायरे इस्लाम से खारिज करार दे दिया, फरमाया फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूक फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। कसम खा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि मुसलमान नहीं हो सकते, ला युमिनून मुसलमान नहीं हो सकते। कौन? जो लोग तीन बातों को तस्लीम न कर लें। क्या है तीन बातें? कि आपको हकम मान लें, जो भी मसाइल पेश आए किसी ऐरे गैरे को नहीं, उम्मत के किसी भी फ़र्द को नहीं, सिर्फ एक ज़ात को, एक शख्सियत को, और वह है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, जिन्हें वो हकम माने। कैसे भी इख्तलाफात हों, कैसे भी मसाइल हों,
अगर फैसले किसी के माने जाएंगे और सारे लोगों के दरमियान नाफिज किए जाएंगे, तो जब तक सारे मुसलमान इस चीज़ को तस्लीम ना कर लें मुसलमान ही नहीं। हत्ता यू हकीमुक, ज़ाहिरी तौर पर आपको हकम मानना ये पहला दर्जा है। दूसरा दर्जा ये है कि जब आपकी तरफ से कोई फ़ैसला आ जाए, मामला हमने आपकी अदालत में रखा और आपने उस मसले के हवाले से हमें कोई फ़ैसला सुनाया, तो फ़ैसले के सुन लेने और जान लेने के बाद इंसान दिल में सिर्फ ज़ुबान की हद तक ना रहे, जिस्म की हद तक ना रहे, दिल के अंदर हर्ज नाम की चीज़ को भी महसूस न करे, यानी पूरे तौर पर उसे यकीन हो जाए कि सही और दुरुस्त कोई चीज़ है तो यही है, इसके अलावा कोई और चीज़ नहीं। जब तक उसका दिल उसे ना तस्लीम कर ले, उसे ना मान ले, उस वक्त तक मुसलमान नहीं होगा। किन चीज़ों को ना मान ले? जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिए, उस मसले की तौज़ीह के लिए हम तक पहुँचाए, उन चीज़ों को हम अपने दिल के अंदर बिठा लें कि सही है तो सिर्फ यही। तीसरा और आखिरी दर्जा जो ज़िक्र किया वो युसल्लिमु तस्लीमा। तीसरा दर्जा क्या है? तीसरा दर्जा ये है कि कामिल तौर पर ज़हनो दिमाग की ऐसी तरबियत हो करे कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई आने वाली चीज़ें जो भी रहें, वो किसी भी रुकावट और किसी भी ऐसी चीज़ को जो उसके रास्ते में रोड़ा बन सकती हैं उन्हें रोड़ा ना बनने दे, बल्कि उसके दिल में समाती चली जाए, ये कैफियत उसकी बन जाए रोज़मर्रा की तमाम हालात की, ऐसी तरबियत करे अपने नफ्स की कि नफ्स उसकी आदी हो जाए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बात आती है तो अब लड़ाई अपने नफ्स से नहीं करनी है, उसे मनवाने की कोशिश नहीं करनी है। ये दूसरा दर्जा था कि नफ्स किसी और तरफ जा रहा है, उसे खींच कर हम ला रहे हैं, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, इसे मानो, इसके बगैर ईमान नहीं होगा, हम लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं, ये दूसरा दर्जा है। पर जो तीसरा दर्जा है उसमें लड़ाई की कैफियत से बहुत दूर जा चुके हैं, हमने उसको पूरे तौर पर सिलेंडर कर दिया है उस नफ्स को। अब उसके दिल में ये ख्याल भी नहीं आता कि कोई और भी है जिसे ला करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा किया जा सके। ये दरअसल तीन दर्जे हैं और तीनों को हदीसे जिब्रील के अंदर हम इस्लाम, ईमान और एहसान के नाम से जानते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहैसियत हकम के मान लेना, आपके किए गए फ़ैसलों को दिल के अंदर उतारने की कोशिश करना कि हर्ज नाम की चीज़ बाकी ना रहे, और तीसरी और आखिरी जो शक्ल है वो ये कि नफ्स की ऐसी कैफियत बन जाए कि वो जब भी कोई ऐसी चीज़ आए, आँख और सर दोनों ही उसे मानने के लिए बेकाबू हो जाए, जिसको कहते हैं कि सरशार हो जाना और उसकी मोहब्बत दिलो दिमाग के अंदर बैठ जाना। एक होता है मान लेना और दूसरा यह है कि मान लेने की कोशिश करना, तो दोनों में फ़र्क है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में ईमान की अलामत ये बताते हैं कि उस वक्त तक तुम मुसलमान नहीं जब तक कि मुझसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत ना करने लगो अल्लाह की मखलूक में। अल्लाह की मखलूक में से सारी मखलूक एक तरफ और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दूसरी तरफ। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही वलदिही वन्नास अजमईन। जब तक ये कैफियत नहीं आ जाती कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की सारी चीज़ से बढ़ करके हैं और आपका नाम आते ही दिलो दिमाग मुअत्तर हो जाए, दिलों के अंदर की मोहब्बत जाग उठे और वो खड़ी हो जाए, सारी चीज़ों को दिलो दिमाग में वो बिठाने की पूरी कोशिश करे, अगर ये कैफियत पैदा हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह ये ईमान की अलामत है।
ये बहुत बड़ी पहचान है उस शख्स के ईमान की। अल्लाह हम सब के ईमान को कवी बनाए। साथ ही साथ ये चंद इब्तदाई वो चीज़ें हैं जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हर अहले ईमान को दिलो दिमाग में रखनी चाहिए। इसके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तकाज़े हैं अगर देखे जाएं, तो उन तकाज़ों को चार बड़े हिस्सों में तकसीम किए जा सकते हैं। यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानने का मतलब क्या है कि हमने आपको रसूल माना, अल्लाह का पैगंबर माना, तो इस मानने के पीछे क्या क्या चीज़ें इसमें आ रही हैं। चार बुनियादी चीज़ें इसके अंदर हमें हर हाल में मानते रहनी चाहिए। ओके, चार बुनियादी चीज़ें क्या हैं, अहले इल्म ने उसे बहुत मुख्तसर और शॉर्ट लफ्ज़ों में ज़िक्र किया है। तस्दीक़ुहु फ़ीमा अखबर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों को भी बयान किया है, जिन चीज़ों की खबर दी है, उन खबरों को सच मानना, उन खबरों को सच मानना। मूसा अलैहिस्सलाम गुज़रे हैं, एक नबी थे, सच। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से पहले भी बहुत सारे अंबिया आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम लिया, सच है। सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बरगुज़ीदा नबी हैं, उनकी भी एक कौम थी, सच है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये इरादा फरमाया कि आज की रात मैं अपने 99 बीवियों के पास जाऊँगा, सच। अब इसमें शको शुबह पैदा करने वाले अगर शको शुबह पैदा करते रहें तो उनके शकूक डायरेक्ट हमारे ईमान पर असरअंदाज होंगे, क्योंकि रसूल मानने का तकाजा ये है कि आपकी तरफ से जो खबरें आ रही हैं ये 100% सही और दुरुस्त, शक नाम की चीज़ इसमें उसकी गुंजाइश नहीं है। इसलिए अगर आपने कहा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ऐसा कहा और ऐसा उन्होंने किया, तो बिल्कुल सच। ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें हम अपने अक्ल के तराजों पर तौलें। हमारी अक्ल इसलिए नहीं है ताकि अल्लाह के अहकाम को उस पर तौल करके माने, ये ईमान नहीं है। दूसरी बात, ताअतुहु फीमा अमर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी चीज़ों के करने का हुक्म दिया है, इन कामों को अंजाम दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जमात के साथ नमाज अदा करो, कान में अगर आवाज़ पड़ती है तो आपने कहा फाजिब, आ जाओ। कान में आवाज़ आती है मौज़िन की, कहाँ हाँ आती है, गरचे आप नाबीना हैं लेकिन आप तशरीफ़ लाएँ, जमात आपके ऊपर वाजिब है। क्या माननी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कि नहीं माननी है? माननी है। क्यों? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो हमने कहा कि आप अल्लाह के रसूल हैं, इसके मानना तभी होगा जब आप जिन कामों के करने का हुक्म दें उन्हें हम मान लें, अपनी ज़िंदगी के अंदर उन्हें लाने की कोशिश करें। लेकिन हमारी दुकान में उस वक्त कस्टमर मौजूद हैं तो उनको छोड़ करके हम कैसे मस्जिद में आएँ? पहले कुछ लोग चले जाएँ जमात से पढ़ लें, फिर बाद में कुछ लोग चले जाएँगे। तो ये बातें जो हमारे दुनियावी मनफात की दरमियान में आ कर के रोड़ा बन रही हैं, ऐसी चीज़ों को हमें साइड करते हुए बसरो चश्म से कबूल करना होगा। इन सारी चीज़ों को मानना था आतुहु फीमा अमर, आपका हुक्म है, आपका हुक्म हमारे मिजाज के मुआफिक है तब भी लेंगे, मिजाज से टकरा रहा है तब भी लेंगे, बात समझ में आती है तब भी लेंगे, बात समझ में नहीं आती है तब भी लेंगे, हालात साथ दे रहे हैं तब भी मानेंगे, और हालात हमारा साथ नहीं दे पा रहे हैं तब भी हम उसे मानेंगे। ये क्या ज़रूरी है कि आदमी जब माहौल को देखे कि सारे के सारे लोग, बहन बेटियां औरतों को हिस्सा नहीं देते हैं ज़मीन में, तो जैसे सारे लोग चल रहे हैं ऐसे हम भी चल रहे हैं, इसमें क्या हर्ज की बात है? तो लोगों का को मेयार बना करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की मुखालफत नहीं की जा सकती।
जिसके हुकूक बताए गए इनका इतना हक है, आज अगर हम नहीं देते हैं तो आने वाले कल में हम देंगे। ये रास्ता है, ये गली है, वहाँ एक हाथ अगर हम बढ़ा लेते हैं तो कौन सी हर्ज की बात है, छत लाद रहे हैं, रास्ता ही तो है। हमने अपने ज़मीन को चारों तरफ से बुनियाद रख करके कब्ज़ा कर लिया, और जब छत लादने की नौबत आई तो हमें महसूस हुआ कि दीवार पर पानी ना आए बरसात में, तो क्या करना चाहिए, छत थोड़ा सा बढ़ा देना चाहिए। तो वो बढ़ करके किसके है, किसकी ज़मीन में जाएगा, इसकी नहीं कोई परवाह है, कोई मसला नहीं है, सारे लोग ऐसे ही कर रहे हैं। लेकिन सारे लोग अगर ऐसा कर रहे हैं तो क्या दूसरों के हकूक़ पर हम डाका डालें? शरीयत हमें इजाज़त देती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ऐसा करने की इजाज़त दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं? ज़मीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गले में 7 तबक ज़मीन, जितना हम कब्ज़ा करेंगे, वो चाहे रास्ते की ज़मीन हो या किसी इंसान की, मुतय्यन शख्स की, 7 तबक ज़मीन उसके गले में लगा दी जाएगी, वो लेकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर पहुँचेगा, वहाँ उसे अदा करना होगा। बाज़ रिवायत में खोसिफा भी ही उसे ज़मीन में धंसा दिया जाएगा, जैसे कि कारून को धंसाया गया इस ज़मीन के अंदर। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ रहा है, मुआफिक हो रहा है, तब भी हम ले रहे हैं, और समाज के लोग किसी और तरफ चल रहे हैं, पर हमें कहीं और रुकने का हुक्म दिया जा रहा है, वहाँ पर हम खड़े हो जा रहे हैं। भाई मस्जिद की बात है, सारे लोग मान जाएंगे तो जो शख्स ज़िम्मेदार होगा उस मस्जिद का, उसे भरना होगा। किसी को भी इजाज़त नहीं है कि दूसरे की ज़मीन पर कब्ज़ा करे। और आम रास्ता है तो कितने लोगों से हम इजाज़त लेंगे, किससे किससे जा कर के पूछेंगे? सब लोगों का हक है जो भी वहाँ से गुज़र रहा है। कितना ऐसा होता है कि कहीं जगह नहीं है तो रोड ही पर हम बोरिंग कर देते हैं, बोरिंग तो नीचे जा रही है, ज़मीन में जा रही है, हम ना नीचे कब्ज़ा कर सकते हैं, ना ऊपर कब्ज़ा कर सकते हैं, ना साइड से कब्ज़ा कर सकते हैं, ना बाएं या दाएं किसी और तरफ से। ये एक मिसाल है समझने के लिए, वरना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की ताबेदारी की मिसालें बहुत हैं। इसी तरीके से तीसरी बात, वज्तनाब मा नहा अन्हु वज़जर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन कामों से हमें मना फरमाएं उन कामों से हम अपने आप को रोक लें, धोखा मत दें किसी को, झूठ मत बोलें,